वेलकम बैक फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं और आपकी स्टडी भी बहुत अच्छे से चल रही है। दोस्तों आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का 11th डे है, 11वां दिन है। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं आई फैमिली के लेटर्स आई पी, आई टी और आई एक्स के बारे में। दोस्तों मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का हमारा है आई पी। मैंने यहाँ पर लिख दिया बोर्ड पर। फर्स्ट हमारा है आई का साउंड जो होता है वो होगा ई और पी का साउंड जो होगा वो होगा प। तो आई प्लस पी क्या होगा आपका इप। अब इसे साउंड करने का दो तरीका होगा, एक तो आप कहेंगे इप, एक दूसरा आप कह सकते हैं ईप। तो आपको इसको ईप कहना है, इसे इप नहीं कहना है। देखिए आप इसे लॉन्ग साउंड करेंगे तो ये ईप होगा, इप और ईप। तो आपको इसे इप कहना है, ईप नहीं। लॉन्ग साउंड खींचना नहीं है आपको ई को। ई शॉर्ट होगा। हिंदी में जैसा हम पढ़ते हैं छोटी ई बड़ी ई, तो ये आपका छोटी ई है। तो आपको इसे इप कहना है, ईप नहीं। ईप रॉन्ग है फ्रेंड्स। आपको डी आई पी डिप, डी प्लस इप डिप। डी का साउंड ड, आई पी का साउंड क्या है इप। तो क्या पढ़ेंगे इसे द इप डिप। डीप रॉन्ग होगा। अगला है एल आई पी। एल का साउंड है ल, आई पी का साउंड है इप। ल इप लिप, लीप रॉन्ग होगा। अगला है एच आई पी हिप, एच आई पी हिप। एच का साउंड है ह, हिप, हीप रॉन्ग, हिप। अगला है एस आई पी सिप, स इप सिप। एस का साउंड स। अगला है टिप, ट इप टिप, ट इप टिप। टी का साउंड है ट। अगला है जेड, जेड का साउंड जेड, ज इप जिप, जिप। ड नहीं बोलना है, ज। यहाँ एक डॉट होता है, अगर आपने हिंदी पढ़ी है तो आपको पता होगा, और नहीं पता है तो समझ लीजिए अभी। जेड का साउंड होगा ज, ज इप जिप। जीप रॉन्ग होगा। तो एक बार फिर देख लेते हैं। ड इप डिप, ल इप लिप, ह इप हिप, स इप सिप, ट इप टिप। एंड लास्ट है जेड इप का साउंड होगा ज, जेड इप ज इप जिप। अब रॉन्ग क्या होगा डीप, लीप, हीप, सीप, टीप एंड जीप। ये रॉन्ग है। सही साउंड क्या होगा इसका डीप, डीप रॉन्ग। लिप राइट, लीप रॉन्ग, हिप राइट, हीप रॉन्ग, सिप राइट है, सीप रॉन्ग, टिप राइट, टीप रॉन्ग, जिप राइट, जीप। जो साउंड है वो देखते हैं। आई टी, आई का साउंड होगा ई, सेम इस आई की तरह। अगला है टी, टी का साउंड होगा ट। तो आई ई, टी का ट क्या बनेगा इट साउंड। ईट नहीं, इट और ईट। लॉन्ग साउंड नहीं निकालना आपको, इट और ईट फर्क है। तो आपको यहाँ क्या देना है साउंड इट, इट। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है ब ईट बिट। बीट नहीं, लॉन्ग साउंड नहीं खींचना है। आपको मैं समझाऊंगा अभी कि कैसे लॉन्ग साउंड निकलता है। जैसा कि हमने यहाँ पर देखा था सेम ऐसे हम यहाँ पर भी देखेंगे। फर्स्ट है हमारा बीट, ब, बी का साउंड है ब और आई टी इट, ब ईट बिट। अगला है एफ, फ ईट फिट। एफ का साउंड है फ। अगला है हिट, एच, ह ईट हिट, ह साउंड। अगला है किट, के का साउंड होगा क ईट किट। अगला है एल, ल ईट लिट। अगला है
प, इट, पिट, पी का साउंड प, और लास्ट है एस, स, इट, सिट, सिट। अब देखते हैं वापस एक बार कि रॉन्ग कैसे हो सकता है। ब, इट, बिट, बीट रॉन्ग होगा। फ, इट, फिट, फीट रॉन्ग होगा। ह, इट, हिट, हीट रॉन्ग होगा। तो आपको जब साउंड करोगे तो आपको, जैसा कि मैंने हर बार बताया आपको, कि एंड का जो साउंड होता है लेटर का, आपको ज़रा स्लो बोलना है। जैसे कि फिट, आपको अपनी टंग को ऊपर टच करना है, जैसे लाइक ह, इट, हीट। ट, आपको टंग जब आप छोड़ देंगे तब ये साउंड डिफरेंट हो जाएगा। तो ह, इट, हिट, क, इट, किट, कीट नहीं किट, ल, इट, लिट, लीट रॉन्ग होगा। प, इट, पिट, एंड लास्ट स, इट, सिट। तो दोस्तों आपको समझ में लिख दिया है बोर्ड पर, जो कि है आई एक्स एक्स। फर्स्ट आई एक्स एक्स, आई का साउंड होगा ई और एक्स का साउंड होगा स। तो आई का साउंड ई, एक्स का साउंड स, तो ई और मिला के एक्स क्या होगा, एक्स। इश्क नहीं, एक्स क्या होगा, एक्स। तो यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखा है। फर्स्ट है फिक्स, मिक्स, पिक्स एंड सिक्स। तो आई एक्स का साउंड क्या है, एक्स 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 नहीं। फर्स्ट एफ, एफ का साउंड होगा फ, आई एक्स का साउंड होगा एक्स, फ एक्स फिक्स। एम का साउंड होगा म, आई एक्स का साउंड होगा एक्स, म एक्स मिक्स। पी का साउंड होगा प एक्स पिक्स, और लास्ट हमारा है एस का साउंड होगा स और एक्स सिक्स। तो फर्स्ट देख लेते हैं। फ एक्स फिक्स, म एक्स मिक्स, प एक्स पिक्स, स एक्स सिक्स। लिख दिया है। तो चलिए देखते हैं एग्जाम्पल। तो फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है अ लिप, लिप, अ लिप। सेकेंड एग्जाम्पल हमारा है फर्स्ट स इट सिट, ब इट बिट, सिट बिट, सिट बिट, सिट अ बिट। थर्ड है फ एक्स फिक्स एंड जेड ज इप जिप, फिक्स द जिप, फिक्स द जिप। फोर्थ है स एक्स सिक्स एंड पिक, टेक सिक्स पिक, टेक सिक्स पिक। अगला है फिफ्थ एग्जाम्पल ह इट हिट, क इट किट, हिट किट, हिट ऑन अ किट, हिट ऑन अ किट। सिक्स्थ है स इप सिप, ब इट बिट, सिप अ बिट, सिप अ बिट। तो फ्रेंड्स हमने एग्जाम्पल कंप्लीट कर लिया है। एक बार फिर देख लेते हैं। लिव, सेकंड है सिट अ बिट, थर्ड है फिक्स द जिप। इसके ऊपर ध्यान देना आपको, इसे ज नहीं कहना है, जिप रॉन्ग होगा, जिप। टेक सिक्स पिक, हिट ऑन अ किट, और लास्ट हमारा है सिप अ बिट। तो फ्रेंड्स आज का लेसन हमारा कंप्लीट होता है। थैंक यू वेरी मच वीडियो पूरा देखने के लिए। और यदि आप चाहते हैं कि आपको अच्छी तरह से इंग्लिश रीडिंग आ जाए तो आप इसे रेगुलर देखिए। अगर आपको एक बार में नहीं समझता है तो आप इसे रिपीट देखिए और आपको ज़रूर समझ में आएगा। फ्रेंड्स थैंक यू वेरी मच हमारा वीडियो पूरा देखने के लिए। और अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए थैंक यू।